السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ثلاثة لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم شيخ زان وملك كذاب وعائل مستكبر رواه مسلم. قابل صد احترام معزز سامعین گرامی, انتہائی بدقسمتی یہ ہے کہ میں اور آپ جس معاشرے کا حصہ ہے, زنا اور بدکاری اس کو انتہائی معمولی خیال کیا جانے لگا ہے اور روز بروز زنا بدکاری بے حیائی اس کے معاملات منہ زور گھوڑے کی طرح زور پکڑ رہے ہیں. ہر طرف اباحیت پسندی اور زناکاری اور بدکاری اور فحاشی کی بہتات ہے. اریانیت اور ننگ پن کی کثرت ہے. شرم و حیا, عفت و پاک دامنی, عزت و شرف اور اچھے اخلاق و کردار کی انتہائی زیادہ گراوٹ ہے. آئے روز اخبارات کے کاغذات پہ, ٹی وی اور ٹیلی ویژن کی سکرینوں پہ آئے دن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ فلاں جگہ پہ فلاں کسی بچے کے ساتھ ریپ کر دیا گیا اور اس کے بعد پھر اس کو قتل بھی کر دیا گیا. پھر کبھی خبر آتی ہے کہ فلاں علاقے میں کسی خاتون کے ساتھ اجتماعی زیادتی کا اسے نشانہ بنایا گیا اور پھر کھیتوں میں نہروں میں اس کی لاش کو قتل کر کے پھینک دیا جاتا ہے.
और तो और रोज ब रोज हमारी छोटी छोटी ये फूल, छोटी छोटी ये कलियां, हमारे बच्चे और बच्चियां, अब ये भी इस मुआशरे के अंदर महफूज नहीं रहे। वहशी दरिंदे जो है वो रोज ब रोज बढ़ रहे हैं और इन छोटे छोटे बच्चों का भी शिकार कर रहे हैं। अल्लाह ताला हम सब की इज्जतों की हिफाजत फरमाए और ऐसे बदबख्तों को अल्लाह ताला हिदायत नसीब फरमा दे। तो प्यारे भाइयों, जब मुआशरा इस कदर अखलाकी गिरावट का शिकार है तो हक ये बनता है कि ऐसे हालात में कुरान और सुन्नत के अंदर इन मसाइल की रोकथाम का क्या इहतमाम किया गया है और ऐसे मसाइल और इस तरह के जरायम के जो मुर्तकिब अफराद हैं उनकी दुनिया के अंदर और आखरत के अंदर क्या क्या सजाएं बयान की गई हैं, इस हकीकत का आश्कार किया जाए ताकि मैं भी आप भी सुन सुना के उसके मुताबिक लोगों को नेकी का हुक्म देने वाले बन जाएं, बुराई से मना करने वाले बन जाएं, इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हमारे मुआशरे को अमन का गहवारा बना दे और इस तरह की बदचलन और इस तरह की रहरवी के मामला से अल्लाह ताला हमें महफूज फरमा ले। जिना की हुरमत के बारे में कुरान और सुन्नत के अंदर बीसियों दलाइल दिए जा सकते हैं कि जिना, बदकारी, लवाकत, अगलामबाजी और हम जिंस परस्ती किसी भी रंग में कोई भी इसका नाम ले लिया जाए, हर एतबार से ये चीज, ये फेल इंतहाई शर्मनाक भी है और इंतहाई ज्यादा हराम भी है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने अहले ईमान मर्दों को भी और औरतों को भी अपनी शर्मगाहों की हिफाजत का हुक्म दिया है। फरमाया कि कुल्लिल मुमिनीन यगुद्दु मिन अबसारिहिम व यहफजु फुरूजहुम ذَلِكَ أَزْكَى لَهُمْ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ وَكُلِّ الْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ। कहीं बताया कि जिना ये कोई अच्छा काम नहीं है, ये इंतहाई बदतरीन फेल है। फरमाया وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا وَسَاءَ سَبِيلًا। और कहीं इस्लाम ने हमारी तरबियत ये की कि जिना सिर्फ ये नहीं है कि इस्लाम के बहुत बाद आके इसको हराम किया है, इस्लाम के कई अहकामात ऐसे हैं जिनको बतदरीज दर्जा बंदी आहिस्ता आहिस्ता हराम किया गया, जैसा कि शराब थी। लेकिन ये जिना और बदकारी ऐसा बदतरीन जुर्म है और मुआशरे का इतना सुकून बर्बाद कर देने वाला ये फेल है कि इसको इब्तदाए इस्लाम से ही हराम किया गया। इसकी सजाओं का निफाज कुरान के अंदर भी और साबका आसमानी किताबों में भी बयान किया गया है। और चौथे नंबर पे फरमाया कि जिना ये आम छोटा सा गुनाह नहीं है, ये कोई सगीरा गुनाह नहीं है, बल्कि ये कबीरा गुनाह है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही मुस्लिम में 107 नंबर ये रिवायत है, फरमाया कि तीन ऐसे बदबख्त है कयामत के दिन अल्लाह ताला उनसे कलाम करना, उनसे गुफ्तगू करना, उनसे हम कलाम होना भी पसंद नहीं करेंगे। और यहीं पे बस नहीं है, अल्लाह ताला नजरे रहमत से देखना भी पसंद नहीं करेंगे। और यहीं पे बस नहीं, फरमाया कि ऐसे लईन बदबख्त लोगों को अल्लाह ताला गुनाहों से पाक भी नहीं करेंगे। इतने अल्लाह के नापसंदीदा मबगूज तरीन ये लोग हैं, अल्लाह को जो नापसंदीदा लोग हैं। फरमाया कि शेख जानी, शादीशुदा आदमी है या उम्र रसीदा आदमी है और इसके बावजूद वो बेहयाई करता है, बदकारी करता है। वह मलिक कल्लाब, बादशाह है, हाकम वक्त है, अपने आप को कौमो मिल्लत का रूहानी बाप समझता है लेकिन अपनी रियाया के साथ झूठ बोलता है, दजल करता है, फ्रॉड करता है। वह आइलम मुस्तकबिर, पल्ले कख नहीं है, गरीब है, फकीर है, कल्लाश है, भूखा नंगा है, इसके बावजूद भी तकब्बुर करने से बाज नहीं आता। तकब्बुर अमीर के लिए भी हराम है लेकिन अमीर की बात समझ में आती है कि उसके पास आसाइशे जिंदगी,
रुपया पैसा है, ओहदा मनसब है, हर एतबार से उसको अल्लाह ने बरतरी दी है, लेकिन इसके बावजूद भी अगर वो तकब्बुर करता है काबिले मुज़म्मत है। लेकिन एक फकीर आदमी जिसके पास लिबास जेब तन करने के लिए नहीं है, पेट भर के खाने के लिए मौजूद नहीं है, इसके बावजूद भी मुतकब्बिर है, तकब्बुर करता है, अल्लाह ताला के लिए ये इंतहाई बदतरीन लोग हैं। अल्लाह हमें ऐसी जो है वो बुराइयों से महफूज फरमाए। और पांचवें नंबर पे इसकी हुरमत की दलील ये भी है, कबूले इस्लाम के लिए जो भी मुसलमान खवातीन आती, इस्लाम कबूल करने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि आपने छह चीजों की बैत लेनी है, और उन छह चीजों में सरे फहरिस्त जिना और बदकारी भी है। सूरह मुमतहिना में 12 नंबर ये आयत है, खालिक और मालिक फरमाते हैं, या अय्युहन नबी इज़ा जाअकल मुमिनात, जब आपके पास ईमान के लिए ख्वातीन आए, मुसलमान मर्द आए या ख्वातीन आए, युबायिअनका, आपने उनसे इस बात की बैत लेनी है, अल्लाह युश्रिकना बिल्लाह, अल्लाह के साथ शिरक नहीं करेंगी, वला यस्रिकना, इस्लाम कबूल करने के बाद चोरी नहीं करेंगी, वला यज़नीन, और जिना बदकारी फहाशी बेहयाई का इर्तिकाब नहीं करेंगी, वला यक्तुलना औलादहुन, अपनी औलाद को किसी भी तरीके से कोई भी बहाना बना के कत्ल नहीं करेंगे, वला यातीना बिबुहतानिन यफ्तरीनहु बैन अयदीहिन व अर्जुलिहिन, अपने हाथों पांव के जरिए से किसी भी तरीके से बोहतान इफ्तरा पर दावी का मामला नहीं करेंगे, वला यासीनका फी मारूफिन, नेकी के काम में रसूलुल्लाह की नाफरमानी नहीं करेंगे। फरमाया कि अगर ये छह बातों का अजम कर ले, इस बात का आपसे बैत करें, अहद करें, तो आप फिर इनसे बैत करें, वस्तगफिर लहुन्ना, और अल्लाह से इनकी बख्शिश की दुआ भी करें। तो इन मुख्तलिफ दलाइल से पता चलता है कि जिना बदकारी बेहयाई हम जिन्स परस्ती अगलाम बाजी कौम लूत का फेल तमाम इसकी अकसाम जो है वो इंतहाई ज्यादा मजमूम है। अल्लाह ताला हमें महफूज फरमाए। जिना और बदकारी की दुनिया के अंदर भी बड़ी नहूसतें, दुनिया के अंदर भी बड़ी सजाएं बयान की गई हैं, और आखिरत के अंदर भी अगर कोई बंदा उन सजाओं से बच जाता है या बगैर तौबा के मर जाता है, तो आखिरत के अंदर भी बहुत सारी सजाओं का सामना करना पड़ेगा। कुरान मजीद में सबसे पहली सजा यह बयान की गई है कि बदकारों के साथ, चाहे वो बदकारा औरत हो, चाहे वो बदकार मर्द हो, ऐसे बदकारों के साथ नेक सीरत मोमिन मर्द और मोमिना औरतों का निकाह करना हराम कर दिया गया है। सूरह नूर की 3 नंबर आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, अज़ानी ला यनकिहु इल्ला ज़ानियतन औ मुश्रिकतन, जो जानी आदमी है, बदकार आदमी है, वो जब निकाह करेगा तो वो अपने जैसी जानिया और मुश्रिका औरत से ही जिना निकाह करेगा, वह ज़ानियतु ला यनकिहुहा इल्ला ज़ानिन औ मुश्रिक, ऐसे ही जो जानिया फाहिशा बेहया औरत है वो भी निकाह करने के लिए उसको भी मोमिन मुसलमान नेक सिरत पसंद नहीं आएगा, वो भी अपने जैसा बाजारी और बेहया और बद किरदार आदमी ही पसंद करेगा। इस्लाम ने इस बात का देखे मवाजना कैसा किया है, जिना का नाम सुनते ही हर गैरतमंद आदमी नफरत करता है और किसी भी एतबार से पसंद नहीं करता कि मैं इस हराम काम के अंदर मुलविस हो जाऊं या मेरी नस्ल में से कोई इस हराम फेल के मुर्तकिब ठहरे। इस्लाम ने मिसाल दी है और मवाजना किया है मुशरिक का साथ। आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि जैसे बदकार मर्द और जानिया औरत हमारी नजर में, अल्लाह की नजर में बदतरीन है, बुरे तरीन है, जिनकी कोई वक्त ही नहीं है, हैसियत ही नहीं है, अल्लाह के हाँ मुशरिक मर्द भी वो भी जैसे जानी आदमी गैरे से आरी होता है, मुशरिक आदमी भी गैरे से, ईमानी गैरे से महरूम होता है, जैसे वो बेहया है ऐसे ही ये ईमानी गैरे से भी महरूम है। फरमाया कि वहुर्निमा ज़ालिका अलल मुमिनीन,
इस तरह का निकाह जानी मर्द या जानिया औरत से निकाह करना अल्लाह ताला ने मोमिनों पे हराम कर दिया है। दूसरी सजा, जानी आदमी अगर तौबा नहीं कर लेता जब तक अपने उस बुरे फेल से बाज नहीं आ जाता, उनकी गवाही को कभी भी कबूल नहीं किया जाएगा। अभी ये जो हदीस में सुनाने लगा हूँ वो हदीस सुन के सिर्फ जानी का तवाना लगाए बल्कि मैं और आप अपने आप का गिरेबान भी देखें कि अगर इस बात को, इस उसूल को मद्देनजर रखा जाए तो क्या मैं और आप कभी गवाही देने के हकदार बनते हैं कि नहीं बनते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी जनाब अब्दुल्लाह इब्ने अमर रजी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं, सुनन अबी दाऊद में 3601 नंबर रिवायत है, फरमाया कि ला तजूजु शहादतु खाइनिन वला खाइनतिन, किसी खयानत करने वाले मर्द की, खयानत करने वाली औरत की गवाही जायज नहीं है, वला जानिन वला जानियतिन, किसी जानी मर्द की और जानिया औरत की गवाही कभी भी कबूल न की जाए, वला दी गिमरिन अला अखी, अपने दिल में अपने सीने में किसी मुसलमान के बारे में बुगज और कीना रखने वाले की गवाही कबूल न की जाए। हाथ उठा के कौन इस बात का दावा कर सकता है और अपने सीने पे हाथ मार के इस बात का फलेरा लहरा सकता है कि मेरे दिल में किसी मुसलमान के लिए तासुब नहीं है, मेरे दिल में किसी मुसलमान का बुगज नहीं पाया जाता, चाहे वो मुसलमान भाई सगा भाई हो, चाहे वो खून का रिश्ता है, कजन में है, या मुआशरे का कोई और फर्द है जो मुसलमान है, किसी न किसी तरीके से हमारे दिलों में जाती रंजिश की वजह से किसी मुसलमान का बुगज, अनाद और तासुब पाया जाता है। अगर इस बात पे फैसला किया जाए तो यकीन मानिए कि शायद के गवाही देने का काबिल को बंदा नजर ना आए। तीसरी सजा ये बयान की कि जानी आदमी जब जिना करता है तो हालते जिना में वो ईमान से महरूम हो जाता है, उसके अंदर उस वक्त ईमान नहीं रहता। आप अंदाजा लगाएं कि उस जानी आदमी से ज्यादा बाहया और गैरतमंद इंसान का ईमान होता है जो इस जानी और बदकिरदार के जिस्म में रहना पसंद ही नहीं करता। अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं सही मुस्लिम में, सही बुखारी में 2475 नंबर रिवायत है, रसूल मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला यज़नी ज़ानी हीन यज़नी व हुवा मुमिन, जानी आदमी जब जिना करता है तो उस वक्त वो मोमिन नहीं रहता, जिना करने के बाद अगर वो तौबा करता है तो ईमान उसके जिस्म में वापस दाखिल हो जाता है। जानी आदमी की चौथी सजा दुनिया के अंदर ये है कि अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल ही नहीं करते जब तक वो अपने जिना को छोड़ नहीं देता, जब तक वो अल्लाह से सच्ची तौबा नहीं कर लेता। इस जानी और बदकिरदार आदमी की अल्लाह दुआ कबूल ही नहीं करते। जनाब उस्मान बिन अबिल आस रजी अल्लाह तआला ने रिवायत बयान करते और सिलसिला सहीहा में 1073 नंबर रिवायत है, आपने फरमाया कि तुख्तफ अबवाबुस समाई निस्फल लैली, जब रात आधी गुजर जाती है आसमानों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, फयुनादी मुनादिन, एक मुनादी ऐलान करता है, हल मिन दाइन फयुस्तजाबु लह, कौन बंदा है जो अल्लाह से दुआ करे अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल फरमा ले, हल मिन साइलिन फयुअता, कौन सा साइल है जो अल्लाह से सवाल करे अल्लाह उसे अता कर दे, हल मिन मकरूबिन फयुफर्रज अनहु, कोई गमों का बीमारियों का मारा है तो अल्लाह के सामने अपने दस्ते दुआ को दराज करे, अपनी जबीने नियाज को रब के सामने खम करे, अल्लाह ताला उसकी हाजात पूरी फरमा देंगे। फला यबका मुस्लिमुन यदउ बिदअवतिन इल्ला इस्तजाब अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला लहु, फरमाया कि कोई भी मुसलमान गुनहगार अल्लाह से जब दुआ करता है, अपने गुनाहों का इतराफ करता है, रब ताला के सामने गिरिया उजारी और आहो बुका करता है, अल्लाह ताला उस गुनाहगार की तौबा को कबूल फरमा के उसकी हाजात पूरी कर देते हैं। इल्ला जानियतन तसआ बिफर्जिहा, सिवाय उस जानिया बदकिरदारा औरत के जो अपनी इज्जत आबरू बेच के कमाई का जरिया बनाती है, धंधा करती है, औ अशारन, या कोई मुसलमानों पे जालिमाना टैक्स आयद करता है, अल्लाह ताला उस बदबख्त की भी दुआ को कबूल नहीं फरमाते। पांचवी सजा ये होती है,
जब किसी मुआशरे के अंदर बेहयाई आम हो जाती है, मुआशरे की अक्सरियत जिना और बदकारी की दिलदादा बन जाए, फरमाया कि अल्लाह ताला उस मुआशरे पे अजीबो गरीब किस्म की बीमारियां मुसल्लत कर देते हैं। जनाब अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह ताला ने बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि या माशर अल मुहाजिरीन खम्सुन इज़ा बतुलीतुम बिहिन वा औदु बिललाहि अन तुदरिकूहुन, ऐ मुहाजरों की जमात, मैं इस बात से अल्लाह की पनाह तलब करता हूँ कि पांच चीजों के जरिए से कहीं तो मैं आजमा ना लिया जाए। लम तज़हरिल फाहिशतु फी क़ौमिन कत्तु हत्ता युअलिनु बिहा, जब किसी कौम के अंदर फहाशी बेहयाई बदकारी और जिना आम हो जाता है और इतना आम हो जाता है, हत्ता युअलिनु बिहा, हत्ता के वो मुआशरे के अफराद वो मर्द और औरतें एलानिया गुनाह करने लग जाते हैं, और एलानिया गुनाह हमारे मुआशरे में बड़े धड़ल्ले से हो रहा है। पूरे के पूरे मोहल्ले, पूरी की पूरी गलियां गवर्नमेंट के जेरे साया, गवर्नमेंट उनको तहफ्फुज़ फराहम करती है, लाइसेंस लेके निकाहे मुता के नाम पे बाजारे हुसन कायम है, और ये एलानिया गुनाह है। और मौजूदा दौर में सोशल मीडिया की ऐसी ऐसी ऐप्स आ चुकी हैं कि उनको इस्तेमाल करके इंसान ये समझ सकता है कि ये एलानिया गुनाह हो रहा है। फरमाया कि जब किसी मुआशरे में ऐसा मामला हो जाए, इल्ला फशा फीहिम ताउन, अल्लाह ताला ताउन जैसी बीमारी उन पे नाजिल कर देते हैं कि लोगों के उस मुआशरे में कसरत से मौतें होने लगती हैं। वलौजा अल्लती लम तकुन मदद फी असलाफिहिम अल्लदीन मदौ, सिर्फ ताउन की बीमारी काफी नहीं होती, अल्लाह ताला ऐसी ऐसी नई नई और अजीबो गरीब बीमारियां उस मुआशरे पे मुसल्लत कर देते हैं कि जिन बीमारियों का तज़करा उनके बाप दादा ने कभी सुना नहीं होगा। बताने की जरूरत नहीं है, हालिया वबा जिसका हम शिकार हैं, अल्लाह हमें महफूज फरमा ले, और दीगर ऐसी बहुत सारी बीमारियां अगर हम अपने बाप दादा से पूछ ले तो वल्ला उन्होंने इन बीमारियों के नाम भी नहीं सुने होते। बाप दादा ने तो क्या, हमने खुद उन बीमारियों के चंद साल पहले तक तज़करा नहीं सुना होता, लेकिन आज हम उन बीमारियों का सामना कर रहे हैं। उसकी वजह यही है कि मुआशरे के अंदर जिना और बदकारी अलल ऐलान हो रहा है, अल्लाह ताला हमें मुआफ फरमा दे। छठी सजा दुनिया के अंदर ये होती है कि जब कोई भी कौम ऐलानिया गुनाह करने लग जाए तो समझ लीजिए कि उन्होंने अल्लाह के अजाब को दावत दे दी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी और आपके चचाजाद भाई जनाबी अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं, सही बुखारी में 3346 नंबर रिवायत है, फरमाया कि इज़ा ज़हरा ज़िना वर्रिबा, जब ज़िना बदकारी बेहयाई और सूद किसी भी तरीके से हो, कोई भी उसकी किस्म हो, जब जिना और सूद किसी मुआशरे के अंदर आम हो जाता है, फैल जाता है, आपके शहर कसूर के अंदर भी सूद बड़े धड़ल्ले से हो रहा है, फरमाया कि फकत अहल्लू बी अनफुसिहिम अज़ाब अल्लाह, जिस मुआशरे में ये दो गुना आ जाए तो समझ लीजिए कि उस मुआशरे ने अपने आप को अल्लाह के अजाब के सामने खुद पेश कर दिया है। वफी रिवायत, एक रिवायत के अल्फाज हैं, सिहाबी अल्लाह के नबी से सवाल करती हैं, अनहलिकु वफीन सालिहून, अल्लाह के नबी हमारे अंदर बहुत सारे नेक लोग भी पाए जाएंगे, क्या नेक लोगों की मौजूदगी में भी हम हलाक हो जाएंगे, क्या फिर भी अल्लाह का अजाब हमारे ऊपर आ जाएगा। कौल नअम इज़ा कसुर अल खबस, फरमाया कि हाँ मेरी सिहाबिया, जब खबास्तें और बेहयाई और जिना आम हो जाएगा, कसरत से होने लगेगा, फिर अल्लाह को चंद नेक लोगों की जो है वो रुकावट हायल नहीं होगी, अल्लाह ताला सभी को तहबाला कर देंगे और अपना अजाब नाजिल फरमा देंगे, और कयामत के दिन अल्लाह ताला नियतों की बुनियाद पे इंसानों के फैसले फरमाएंगे। तो प्यारे भाइयों, ये चंद वो गुनाह हैं, चंद वो सजाएं हैं जो दुनिया के अंदर किसी जानी और बेहया पे लागू होती हैं, और यही पे बस नहीं है, शादीशुदा अगर जिना कर ले तो उसकी सजा शरीयत ने ये बयान की है कि हाकिम वक्त की जिम्मेदारी है कि वो बदकार आदमी या बदकार औरत को रजम कर दे, पत्थर मार मार के उसको हलाक कर दिया जाए, किसी बहुत बुलंद बिल्डिंग पे चढ़ा के सर के बल नीचे गिरा दिया जाए,
दीवार के पास खड़ा करके ऊपर से दीवार गिरा दी जाए, पत्थर मार मार के उसका सर कुचल दिया जाए, ये सारी सजाएं हाकम वक्त की जिम्मेदारी आयद होती है। और अगर गैर शादीशुदा सजा करे, गैर शादीशुदा अगर जुर्म करे तो फरमाया उसको 100 कोड़े मारे जाए। जिना की बहुत सारी सजाएं ऐसी भी हैं जो आखिरत के अंदर भी हैं। अगर एक आदमी दुनिया के अंदर जिना करता है उस पर कोई हद लागू नहीं होती, और या वो अल्लाह ताला से मुआफी नहीं मांगता, हालते गुनाह में ही गुनाह अपने नामा अमाल में लेके मर जाता है, तो बहुत सारी सजाएं से उसको आखिरत के अंदर भी सामना करना पड़ेगा। सबसे पहली सजा जहन्नम के अंदर सख्त तरीन अजाब दिया जाएगा। जनाबे समूरा बिन जुंदुब, सही बुखारी की 1386 नंबर रिवायत, एक लंबी रिवायत है, नबी अलैहिस्सलाम का ख्वाब बयान करते हैं। आपने फरमाया कि मैं और जिब्रील अलैहिस्सलाम जहन्नम को देख रहे थे, जाते जाते हमने एक तन्नूर नुमा चीज को देखा जिसमें हम रोटियां लगाते हैं, नान पकाए जाते हैं, एक तन्नूर नुमा चीज को देखा और उसमें शोर गुल की और जहन्नमियों की चीखों पुकार की आवाजें बुलंद हो रही थी। हमने जब उसमें जाके देखा तो नीचे क्या देखते हैं कि नंगे मर्द हैं, नंगी औरतें। मैंने अपने साथ मौजूद फरिश्ते से सवाल किया कि ये कौन बदबख्त लोग हैं। फरमाया कि वल्लज़ी रअयतहु फि सक़बी फहुमुज़्ज़ुना। प्यारे नबी, ये जो जहन्नम के अंदर आपने नंगे बेहया मर्द और औरतें देखी, ये आपकी उम्मत के जानी और जानिया मर्द और औरतें। और दूसरी एक रिवायत में आपने फरमाया कि मैं सो रहा था, ख्वाब में दो फरिश्ते मेरे पास आए, दोनों ने मेरी बगलों से हाथ डाले, मेरी कोहनियों से पकड़ा और मुझे साथ लेके चल दिए। चलते चलते हम एक ऐसी जगह पे गए, हमने देखा कि कोई ऐसे लोग हैं जिनके जिस्म में बहुत ज्यादा हवा भरी गई है, जिस्म बहुत ज्यादा फूले हैं, फट जाने के करीब है, और जिस्म से बदतरीन बदबू आ रही है। ऐसे बदबू आती है जैसे इंसानी पखाना या फुजला से बू आती है। और फरमाया कि उनकी शक्लें इंतहाई बदसूरत और बदतरीन शक्लें। मैंने फरिश्ते से पूछा कि ये कौन बदनसीब लोग हैं जिनको इतनी भयानक सजा दी जा रही है। फरमाया कि कान रीहुमुल मराखिस, उनके जिस्म से बदबू के बबोके ऐसे फूट रहे थे जैसे पखाने की बदबू होती है। कुल तो मन हाउला, पूछा गया कि ये कौन है। काल हाउला इज़ानून वज़वानी। प्यारे नबी, ये वो जानी मर्द हैं और जानिया औरतें। तो प्यारे भाइयों, लवातत हम जिन्स परस्ती, मर्द का मर्द के साथ, मर्द का किसी बच्चे के साथ, कौम लूत का फेल अपनाना, ये इंतहाई बदतरीन गुनाह है। जिना किसी भी सूरत में हो बदतरीन है। आप अंदाजा करें कि ये कौम लूत का फेल अपना लेने वाला आदमी अल्लाह के अजाब को दावत देता है। कौम लूत ने जब ये काम शुरू किया, अल्लाह का अजाब कैसे आया? सूरह हिजर की 72, 73, 74 और 75 नंबर आयात में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि लअमरुका इन्नहुम लफी सकरतिहिम यअमहून। प्यारे नबी, आपकी उम्र की कसम, आपकी जिंदगी की कसम खा के मैं कहता हूँ कि जब उन पे मेरा अजाब आया तो वो नशे के अंदर दुत जिंदगी बसर कर रहे थे। फाखलतहुम सैहत मुशरिकीन, सुबह सवेरे अल्लाह की तरफ से एक चीख ने उनको गिरफ्त में ले लिया। फजअलना आलियहा साफिलहा, और अल्लाह का अजाब इतना शिद्दत के साथ आया कि जेरो जबर करके रख दिया, तहोबाला कर दिया, नीचे वालों को ऊपर और ऊपर वालों को नीचे कर दिया। वअमतरना अलैहिम हिजारतन मिन सिज्जील, फरिश्ते ने उनकी बस्ती को उठाया और आसमानों की बुलंदियों पे ले गया, इतना बुलंद कर दिया। कौम लूत के जो मुर्ग थे उन मुर्गों की आवाजें फरिश्तों ने आसमानों में सुनी। ऊपर से जब उसको उंधे मुंह करके नीचे फेंका, अल्लाह ताला ने ऊपर से पत्थरों की बारिश नाजिल फरमा दी। तो इस तरह के बुरे अजाब जो हैं वो उस वक्त नाजिल होते हैं। लवातत हम जिन्स परस्ती, ये लानती अमल है। जनाब अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं, मलऊन मन अमिल बिअमल कौम लूत। मुस्नद अहमद में यह रिवायत है, आपने फरमाया कि बदतरीन लानती वो आदमी है जो कौम लूत वाला गुना अगलाम बाजी करता है, हम जिन्स परस्ती के अंदर मुलविस होता है। और चौथी सजा ये बयान की, फरमाया कि अगर कोई आदमी किसी छोटे के साथ जबरदस्ती जबरन बदकारी करता है,
तो ऐसे अगर दोनों बाहमी रजामंदी से गुनाह करते हैं तो हाकमे वक्त की जिम्मेदारी यह है कि फाइल और मफ़ऊल, गुनाह करने वाला और गुनाह करवाने वाला, हाकमे वक्त दोनों को कत्ल कर दे। जनाबी अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास फरमाते हैं, मन वजदतुमूहु यअमलु अमल कौमी लूतिन, जिस आदमी को तुम इस हाल में पालो, गवाहियां मिल जाए कि जो कौम लूत जैसा गुनाह कर रहा है, फरमाया कि फक्तुलुल फाइल वल मफ़ऊल, फाइल को भी मफ़ऊल को भी, गुनाह करने वाले को भी, करवाने वाले को भी कत्ल कर दिया जाए। अगर कोई किसी के साथ जबरन गुनाह करता है तो सिर्फ फाइल पे हद लागू होगी। तो प्यारे भाइयों, हम जानते हैं मोटरवे पे गुनाह हुआ, मीडिया पे खबरें फैली, जग हंसाई हुई, मुल्के पाकिस्तान का बदनामी हुई पूरी दुनिया के अंदर। डॉक्टर ने मरीज के साथ बदकारी की और किसी यूनिवर्सिटी के अंदर उस्ताद ने अपनी स्टूडेंट के साथ मुंह काला किया। इन तमाम तर हराम जदगियों के बावजूद हमने मुआशरे के अंदर अलमे बगावत बुलंद किया, उसकी तरदीद की करनी भी चाहिए और जिम्मेदारान से तकाजा भी करना चाहिए कि ऐसे लाइन लोगों को जो मुआशरे का नासूर बन चुके हैं और मुआशरे के अंदर सुकून को बर्बाद करके रख दिया है, उनको मेन चौकों पे लाके सजाएं सख्त तरीन दी जाए। चाहे वो मस्जिद के अंदर इमाम है, किसी यूनिवर्सिटी का उस्ताद है, या कोई डॉक्टर या इंजीनियर है, कोई भी आदमी किसी भी रंग में अगर गुनाह करता है तो उसकी सजा का मुतालबा करना हमारा हक बनता है। और इसी के अंदर ही इस्लाम ने मुआशरे का तहफ्फुज और उनकी इज्जत और नामूस और माल जायदाद का तहफ्फुज रखा है। लेकिन ये कितनी दोगली पॉलिसी है कि हम मोटरवे केस को भूल चुके हैं और मोटरवे पे सफर भी जारी है। यूनिवर्सिटी का केस हमने अक्सर फरामोश कर दिया है। बच्चे और बच्चियों को बड़े जोर शोर से यूनिवर्सिटियों में दाखिले भी करवाते हैं, दाखिले ना हो तो सिफारिशें भरते हैं, रिश्वतें भी देते हैं। डॉक्टरों के पास जरूरत पड़ जाए तो परेड के लिए भी ऑपरेशन थिएटर के अंदर छोड़ के बड़े गैरतमंद बन के बाहर मजबूरी में खड़े हो जाते हैं। सारी चीजें हो रही हैं, लेकिन जब मामला आता है किसी इमाम मस्जिद के बारे में, किसी आलिम से, आखिर इंसान है, गलती हो गई है, मैं उसका दिफा नहीं कर रहा, कतई नहीं सोचे कि वो हमारी लाइन का बंदा है तो उसका दिफा कर रहा हूँ, उसको सजा देनी चाहिए। लेकिन कभी भी इस तरह का ना अपना ये रवैया कायम करें, ना लोगों की ये सोच बनाएं कि लोगों को, बच्चों को मस्जिद में आने से रोका जाए, दरसगाहों में जाने से रोका जाए। ये मस्जिदें ही हैं, ये मदारस ही हैं कि ऐसे बदतरीन मुआशरे के अंदर भी इस्लाम के मजबूत किले हैं। तो खुदारा हमें ऐसे लिबरलिज्म का बायकॉट करना चाहिए जो शर पसंदा नासिर है, जो एक बुरा आदमी है उसकी बुराई की निशानदही जरूर की जाए, लेकिन उस एक फर्दे वाहद की आड़ में पूरे इस्लाम को, पूरे अहले इस्लाम को, पूरे मसाजिद और मदारिस और इस तरह के तबके को बदनाम करना, ये कहाँ का इंसाफ है, कहाँ की अकलमंदी है। हम मस्जिद में नहीं आते, बच्चों को कुरान की तालीम के लिए मस्जिद में भेजते नहीं है। तो खुदारा हमें अपने जहन के अंदर भी टाकी मारनी चाहिए। अल्लाह ताला हमें अकल सलीम अता फरमाए, अल्लाह ताला हमें हर तरह के बुरे मजालिस से और बुरी सोहबत से और बुरे नासूर से अल्लाह ताला हमें महफूज फरमा ले। अकूलु कौली हाज़ा, अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम।